कालपोल 500 mg टैबलेट उन विशेष केमिकल मैसेंजर को निकलने से रोकता है जिनकी वजह से दर्द और बुखार की समस्या होती है और इस तरह का दर्द और बुखार से राहत दिलाने में मदद करता है। इसका इस्तेमाल सिर दर्द, माइग्रेन, नसों में दर्द, दांत दर्द, गले में दर्द, खराश, पीरियड में होने वाले दर्द, गठिया, मांसपेशियों में दर्द और जुखाम के इलाज में किया जाता है। कालपोल टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट। इस दवा से होने वाले अधिकांश साइड इफ़ेक्टों में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और नियमित रूप से दवा का सेवन करने से साइड इफ़ेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफ़ेक्ट बने रहते हैं तो यह लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। पेट में दर्द, मितली आना, उल्टी इत्यादि। इस दवा की खुराक और अनुपान की अवधि के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें। इससे साबुत निगल लें। इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। कालपोल 500 mg टैबलेट को भोजन के साथ लेना बेहतर होता है। कालपोल टैबलेट किस प्रकार काम करता है? कालपोल 500 mg टैबलेट एक दर्द निवारक और एंटीपायरेटिक बुखार को कम करने वाली दवा है। यह मस्तिष्क से उन केमिकल मैसेंजर को निकालने से रोकती है जिनकी वजह से दर्द या बुखार होता है। सॉल्वेंट टैबलेट के फायदे। सूखी खांसी का इलाज। सूखी खांसी, जिन्हें नॉन प्रोडक्टिव कफ भी कहा जाता है, ऐसी खांसी है जिसमें कोई कफ या बलगम नहीं बनता है। इससे परेशानी होती है कि आमतौर पर यह गले में खरखरेपन से जुड़ा होता है। यह जुखाम, फ्लू, एलर्जी और गले के इरिटेंट के कारण हो सकता है। सॉल्वेंट 2 mg टैबलेट सूखी और खुश्क खांसी को दबाता है। यह दवा एलर्जी के लक्षणों जैसे आँखों से पानी आना, छींक आना, नाक बहना या गले में खराश से राहत देगी और आपकी दैनिक गतिविधियों को अधिक आसानी से पूरा करने में मदद करेगी। टैबलेट आमतौर पर कुछ मिनटों के भीतर काम करना शुरू कर देती है और इसका प्रभाव कई घंटों तक बना रहता है। इसे डॉक्टर द्वारा पर्ची में लिखे गए अनुसार लें। जब तक आपका डॉक्टर नहीं कहता कि तब तक आप इसका इस्तेमाल बंद ना करें। इस दवा से होने वाले अधिकांश साइड इफ़ेक्ट में डॉक्टरों की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और नियमित रूप से दवा का सेवन करने से साइड इफ़ेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफ़ेक्ट बने रहते हैं तो या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह अवश्य लें। सॉल्वेंट के सामान्य साइड इफ़ेक्ट। पेट खराब होना, नींद न आना। इस दवा की खुराक और अनुमान की अवधि के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें। इससे साबुत निगल लें। इससे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। केवल सॉल्वेंट 2 mg टैबलेट को खाने के साथ या भूखे पेट भी ले सकते हैं, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक तय समय पर लिया जाए।